हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक। आज मैं बनाने जा रही हूँ एक ज़बरदस्त नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर। हम सब जानते हैं आज हमें इम्यूनिटी की कितनी ज़रूरत है। किसी को भी कोरोना हो जाए या वायरल फीवर या सर्दी खांसी या फिर नाक से पानी गिर रहा है, उसके लिए एक देसी फॉर्मूला बता रही हूँ। एक बड़ी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा 3-4, लौंग 4, छोटा चम्मच अजवाइन, 4 से 5 काली मिर्च और ये अदरक के एक टुकड़े, इसे मैंने छोटे छोटे काट लिया है। और ये एक चुटकी हल्दी। इसको 1.5 गिलास पानी में उबालने के लिए छोड़ दीजिए। ये जब 1 गिलास रह जाए तब उतार लीजिए और फिर 1 कप में छान लीजिए। उसमें 1 चुटकी हल्दी मिला लीजिए और गर्मा गर्म उसको चाय की तरह पी लीजिए। चलिए इसे बनाते हैं। चूल्हे के फ्लेम को ऑन कर लिया। एक पैन लेना है, उसमें 1.5 गिलास पानी डाल देंगे। हाई फ्लेम पे, और ये सब सामान इसमें डाल देना है। जब इसे अच्छी तरह से इसमें उबाल आ जाए, ये 1 गिलास रहेगा, फिर इसे हमें छान लेना है। इसे उबालने के लिए 7 से 8 मिनट टाइम लगेगा। इसे ढक देना है। इसे और थोड़ा उबालना है। हम यहाँ इसमें दालचीनी सब डाला है। दालचीनी ब्लड शुगर लेवल को कम करता है और डायबिटीज़ में हेल्प करता है। लौंग जो है स्टमक अल्सर को कम करता है, बैक्टीरिया को मारता है। काली मिर्च में बड़ी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये सब बहुत फायदेमंद है। अच्छी तरह से ये पक चुका है, तो चलिए इसे छान लेते हैं। इस वक्त हल्दी डाल देना है और इसे मिला लें अच्छी तरह से, और गर्मा गर्म इसे चाय की तरह ले लीजिए। देखिए काढ़ा रेडी हो चुका है। अगर किसी को भी फीवर, खांसी, सर्दी कुछ भी हो तो इसे दिन में 2-3 बार ले सकते हैं। और इस जो हमने छाना है, जो इसका सामान बचा है, उसमें 1.5 से 2 लीटर पानी डाल के उसमें 1 और बड़ी चम्मच अजवाइन डाल दें और उसे अच्छी तरीके से फिर उबाल लें और एक टॉवल की हेल्प से उसे एक भगोने में, पतीले में डाल लें और उसका स्टीम लें 2 से 3 बार। इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। 2 घंटे के बीच में इसे ले लेना है। इसे पीने के आधा घंटे के बाद ही लेना है स्टीम। इसे लेने के बाद पसीना आए तो कपड़ा चेंज कर लें और पीने के बाद हवा में, कूलर में, पंखे के नीचे नहीं रहना है। इसे 3 से 4 बार लेने से साइनस कोड में जो रहता है वो ख़त्म हो जाएगा, वायरस ख़त्म हो जाएगा। इम्यूनिटी अगर अच्छी होगी तो हमें बीमारी छू भी नहीं पाएगी। इंशाल्लाह इसे 2 से 3 दिन लें, बहुत फ़ायदा होगा। मिलते हैं फिर। बाय बाय। थैंक यू।